You are a motivation not only for persons with special abilities, but also able-bodied people. So your appeal should go out to the entire Indian community. Yes. To get themselves vaccinated and rise up to the challenge, help rise up to the challenge posed by the pandemic. Thank you, Sanjay Wadhwaji. Ajay Rajji, you had a question for Deepaji, or you had a comment. Please. So, good evening, sir. First of all, thank you so much for organizing this lovely and beautiful conversation and Zoom conversation, or we can call June session. So thank you so much. And Deepa ma'am, belated happy birthday. Thank you. Thank you so much to always inspiring by words, by your work. And everybody can say hello to Shambhu also. Hello. Yeah, the lovely pet. Today is also the World Animal Welfare Day. Oh, great. This little one was rescued by us. And now she's become a very friendly pet for all of us. Still young. People like us can do anything. We can even rescue animals and look after them. Yeah, true. So ma'am, mere ek question hai. Main ek international Bosia player hoon. You can say Bosia player. So, 2019 mein maine ek bar India represent kiya tha. So that time I don't have equipment. Us time desi ram the hamare paas. So aapne dekha bhi hoga Jaspreet sir ke jo hum log ka federation hai para bosia sports welfare society. To us time equipment nahi tha. To jaise aapne bola ki state government ya jo bhi government hai wo hame support karti hai. So yes, I tried a lot and finally I got my equipment through Jharkhand government. Oh, nice. But so thank you so much. Such mein helpful hai. So main thank you bolna chahta hu aapko jo aapne ek clear thing bola jo sach mein sun ke acha laga, help karte hain. But hum jab bhi bahar jate hain, even ya national jate hain, hamare national sports jo dur hote hain, jaise abhi main Chandigarh mein hu aur yahan pe Chandigarh spinal bihar mein reh raha hu, yahi job kar raha hu main. To but job to hum मतलब हमारी जो रिक्वायरमेंट है, हमारी जो डेली लाइफ है उसमें इतने खर्चे हैं कि उसमें पूरा होता है. बट स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं और स्पोर्ट्स में आगे करना चाहते हैं, क्योंकि मैं एक हायर डिसेबिलिटी हूँ तो मुझे दो अटेंडेंस चाहिए. तो मैं क्वाड्रिप्लेजिक हूँ, C4 कंप्लीट लेवल है मेरा. छाबड़ा सा से मैं बहुत रूबरू हूँ. मैं वहां भी ICIC में भी अपना रिहैब 9 महीने का कराया हुआ हूँ. सो ही नोज वेरी वेल. तो हर बार मतलब या तो नेशनल खेलना हो या इंटरनेशनल खेलना हो तो हर बार पॉइंट्स के प्रॉब्लम आते हैं. मैं ट्राई करता हूँ, गवर्नमेंट को लेटर लिखता हूँ. अभी जैसे अभी दुबई में अपकमिंग जो इंटरनेशनल टूर्नामेंट होने वाला है 12 to 20 नवंबर, तो उसके लिए भी मैं बहुत अपील किया हूँ. इवन मैं MP MLA झारखंड CM सबको इवन मेल कर रहा हूँ, मैं ट्वीट कर रहा हूँ, बट कहीं से कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है. तो मैम आप कुछ गाइड कर सकते हो कि हम स्पेसिफिकली किसको हम अप्रोच करें, या फिर अगर आगे ऐसे जाना हो फ्यूचर में, जैसे नेक्स्ट ईयर भी ब्राजील का इवेंट है हमारा, ओपन चैंपियन वर्ल्ड ओपन चैंपियनशिप ऑफ बोसिया, तो हम किसको अप्रोच करने और क्या टाइमिंग है कि मतलब इतने दिन में हमारा अप्रोच करने से फायदा हो सकता है, क्योंकि एंड टाइम पे तो कुछ भी नहीं हो सकता है. We know very well. Like I said, Bosnia is not directly under our wings, but it is a recent sport that has come to India. Yes. Jassi ji hain jo bahut usko streamline kar rahe hain. Bilkul, no doubt. Bahut acche se kar rahe hain. Har cheez ki growth ko time lagta hi hai. Lekin aapne तो अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं, सबसे पहले मैंने एक छोटा सा होम डिलीवरी काउंटर खोला था. बैठ के मैं छोटे छोटे टिफिन के डब्बे पैक करती थी. एंड मैं आपसे बात कर रही हूँ 2004, तब कोई भी स्विगी जोमैटो ऐसा कुछ भी नहीं होता था. बट मैंने अपनी मेहनत करी, मैंने चिकन रोटी पनीर रोटी ऐसे छोटे छोटे कॉम्बिनेशन बना के टिफिन बना के
अहमदनगर में आर्मी ऑफिसर्स जो ट्रेनिंग पे आते थे, जवान जो आते थे या जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स थे, तो अपना फंड वहां से रेज किया। फिर जब मैं दिल्ली आई और तब मेरा रेस्टोरेंट भी क्लोज हो गया और वहां से फिर मेरे को फंडिंग की जरूरत पड़ी, तो मैंने रैलीज के लिए अपने आप को हुनर तैयार किया। और जब मैं अपने लिए रैलीज करती थी वहां से मैं स्पॉन्सरशिप बचाती थी। और उसके बाद फिर मैंने मोटिवेशनल स्पीकिंग का हुनर, एक कॉर्पोरेट्स के साथ कैसे बात करते हैं वो सीखा, क्योंकि एक जैवलिन 70,000 रुपए का आता था उस वक्त। तो तरीके निकाले और CSR के लिए मैंने बहुत सारी एप्लीकेशंस लिखी। बहुत सारी कॉर्पोरेट्स हैं जिनके CSRs के अंदर आप टैप कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं। डेफिनेटली इशू है, मैं आपके साथ बिल्कुल सरोकार रखती हूँ, इशू है, लेकिन हिम्मत नहीं छोड़नी है। आप अपने, देर आर लॉट ऑफ अदर NGOs दैट यू कैन अप्रोच, रोटरी है, लायन क्लब है, आप अपने रीजन के जो ऐसे एस्टैब्लिश्ड NGOs है आप उनसे भी बातचीत कर सकते हैं। एंड इफ यू गिव अ रियलिस्टिक फिगर कि मेरा ये रियलिस्टिक फिगर है और आप फेथ देते हैं कि मैं, आप मुझे, बिकॉज whenever I have taken funding from anyone, I have written that favor with a medal for the country. You know, you also have to break that barrier. Once you are an achiever in the national competition and you have made it to the world, then things becomes easier. I know that. ये मैंने पहले भी बोला था कि excellence pool को handle के लिए पॉलिसीज हैं, फंडिंग है, ग्रास रूट लेवल के लिए भी हमारा चैलेंज है जिसको हम भी बैटल कर रहे हैं। यू कैन राइट टू द फेडरेशन आल्सो, वी आर आल्सो ट्राइंग अ लेवल बेस्ट टू रेज लॉट ऑफ फंड्स एंड होपफुली विद टोक्यो पैरालंपिक्स पीपल लिविंग इन अस, मे बी वी कैन एज पैरालंपिक एलोकेट सम फंड्स टू यू। सो पुट इन योर रिक्वेस्ट टू मी एंड वी विल ट्राई एंड डू आवर बेस्ट। You can even write a recommendation letter for your local government or your local NGOs. You identify people who can support you and I will write a letter to them for you. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Ajay Raji, Deepa Ji ne aapko raste dikhaye aur unhone bahut achhi tarah bataya ki pehle apne pairon pe khade hone ki koshish kare. Shuru mein unhone apni struggle ke bare bataya. Exactly. Aur dekha ki struggle ke baad kaise, agar मतलब कहते हैं ना, गॉड ऑल्सो हेल्प दोज हु हेल्प देमसेल्फ्स। तो आपको पहले अपने एक अपने पैरों पे खड़ा करना है तो बहुत सारे लोग आ जाएंगे। दीपा जी ने एनजीओ का नाम बताया और एक ऐसे एनजीओ के बारे हमने भी आपको अवगत कराया था, तो आप जरूर दीपा जी को लिखें, बट अगर आपको जरूरत पड़े तो हमारी फाउंडेशन को जरूर वेबसाइट एड्रेस आपको नेट से मिल जाएगा, नहीं तो आप कांटेक्ट करें, किसी भी तरह हमें कांटेक्ट करें या हम आपको कांटेक्ट करेंगे। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। टाइम कम है